खसरा एक वायरल बीमारी है जो शदीद बीमार होने का सबब बन सकती है ये मतदी तरीन बीमारियों में से एक बीमारी है अलामत में बुखार सर्दी लगने जैसी अमत सुर्ख आँखें और खारिश वाले दाने शामिल हैं जो एक हफ्ते तक रह सकते हैं इससे निमोनिया बहरापन दिमागी इन्फेक्शन और बाज औकात में मौत भी वाक़ हो सकती है और ये लोगों में सांस लेने छींकने या खांसने से बासानी फैल सकता है खसरे के खिलाफ आपका बेहतरीन तहफुज, वैक्सीन लगवाने से होता है ये वैक्सीन तीन वायरल इन्फेक्शन के खिलाफ आपकी हिफाजत करती हैं। है खसरा रूबेला यही वजह है कि इसे एमएमआर वैक्सीन कहा जाता है वैक्सीन लगवाने से आप न सिर्फ अपनी और अपने खानदान की हिफाजत करेंगे बल्कि आप इस बीमारी को अपने कम्युनिटी में फैलने से भी रोकेंगे मुख्तलिफ मुमालिक में मुख्तलिफ उम्र में वैक्सीन लगाई जाती है न्यूजीलैंड में बच्चों को एम एम आर के दो टीके लगाए जाते हैं एक बारह माह की उम्र में और दूसरा टीका पंद्रह माह की उम्र में लगाया जाता है मुमकिन है की वैक्सीनेशन के औकात में तब्दीली की वजह से कुछ लोगों की एक या दोनों खुराके रह गई होंगर आपके बच्चे की उम्र पंद्रह माह से ज्यादा है और उसे पहली या दूसरी खुराक नहीं लगी तो अपने डॉक्टर नर्स वैक्सीनेटर फार्मासिस्ट या अपने मुकामी हेल्थ क्लिनिक से बात करें रह जाने वाली वैक्सीनेशन लगवाना आसान और महफूज है 2004 से पहले न्यूजीलैंड में पैदा होने वाले हर शख्स की हौसला अफजाई की जाती है कि वह वालिदैन केयर गिवर या फैमिली डॉक्टर से चेक करें कि आया इसे बचपन में दोनों एमएमआर टीके लगे थे या नहीं अगर आपको एमएमआर टीका नहीं लगा तो ये टीका अठारह साल ऐसी कम उम्र के हर शख्स के लिए मुफ्त है इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि आपके वीजे या शहरियत की हैसियत क्या है 18 साल से ज्यादा उम्र के लोगों के लिए इस वक्त एम वैक्सीन मुफ्त है अगर वह न्यूजीलैंड के रिहायशी हैं या न्यूजीलैंड में सेहत की मुफ्त देखभाल के अहल हैं ये मुमकिन है कि आपको या आपके खानदान को आबाई ममालिक में इससे मिलती जुलती वैक्सीनेशन लगी हों अगर आपको मालूम नहीं है तो हिफाजत के नुक़ा नजर से वैक्सीन लगवाना बेहतर है अगर आप किसी ऐसे मुल्क का सफर कर रहे हैं जहाँ खसरे के मालूम केसेस हैं इस बात को यकीनी बनाने के लिए आपको अपने हेल्थ प्रोवाइडर से चेक करना चाहिए कि आपको तमाम एम एम आर वैक्सीन लग चुकी हैं। अगर आपके किसी बच्चे की उम्र एक साल से कम है तो अपने हेल्थ केयर प्रोवाइडर से एम एम आर वैक्सीन सफर से पहले लगवा लेने के बारे में बात करें ताकि वह सफर के दौरान महफूज रहे ज्यादातर लोग वैक्सीन लगवा सकते हैं ताम प्रेगनेंट खी को अपने बच्चे की पैदाइश के बाद वैक्सीन लगवानी चाहिए और जो लोग मुदाफती मसाइल के लिए दवा ले रहे हैं उन्हें पहले अपने वैक्सीनेटर से बात करनी चाहिए अगर खानदान या घर के दूसरे लोगों को वैक्सीन लगी हो तो ये फायदेमंद रहता है एमएमआर एम वैक्सीन आपके मुकामी हेल्थ प्रोवाइडर और बहुत सी फार्मेसियों में मुफ्त दस्तियाब हैं। एमएमआर वैक्सीन का एक बेहतरीन हिफाजती रिकॉर्ड है और इसे ऑटिया न्यूजीलैंड में 30 से जायद सालों से सालों इस्तेमाल किया जा रहा है इसका हिफाजत और तासीर के हवाले से जायजा लिया गया है और इसकी बाकायदगी से निगरानी की जाती है एम वैक्सीन से बाज औत जिमनी असरा पेश आ सकते हैं ये आमतौर पर हल्की नौत के होते हैं और ये हर किसी को पेश नहीं आते हल्के दर्जे के जमनी असर नॉर्मल हैं और जाहिर करते हैं कि आपका मुदाफती निजाम वैक्सीन पर अपना रद्द दे रहा है कुछ लोगों को वैक्सीनेशन के पाँच से बारह दिन बाद हल्का रद्द हो सकता है जैसे हल्का बुखार दाने या सूजे हुए ग्लैंड दीगर हल्के रद्द जो आमतौर पर वैक्सीनेशन के बाद एक या दो दिन के अंदर हो सकते हैं इनमें ये शामिल है सर दर्द हल्का सा बुखार मतली बीमार महसूस करना बेहोश होना या बेहोश महसूस करना कुछ अमूमी बीमार महसूस करना अगर आपको मालूम नहीं है कि आया आप में खसरे के खिलाफ मुदाफत है या आप अपनी आबाई मुल्क से अपनी वैक्सीनेशन की हैसियत को चेक करना चाहते हैं तो मेहरबानी अपने फैमिली डॉक्टर नर्स वैक्सीनेटर या फार्मासिस्ट से बात करें किसी भी तरह के दीगर मालूम के लिए अपनी डॉक्टर या फार्मासिस्ट से बात करें आप हेल्थ लाइन को भी जीरो एट डबल जीरो सिक्स वन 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 सिक्स आरोप एक मुफ्त कॉल कर सकते हैं या मजीद मालूम के लिए इन्फो डॉट हेल्थ डॉट एन जेड देखें हमारी कसर या एथनिक कम्युनिटीज के लिए सबसे अहम चीजों में सेहत और तंदुरुस्ती भी शामिल है 2022 में हमने मुल्क भर में सेहत की इवेंट्स का एक सिलसिला चलाया था और आपने हमें बताया था कि आप ऑटिया रोवा न्यूजीलैंड में दस्तियाब सेहत की खिदमात के बारे में मज़ीद जानना चाहते हैं लिहाजा हमने वीडियोस की एक सीरीज बनाने के लिए ते फातुओरा के साथ शिरकत दारी की है ताकि लोगो को यह समझने में मदद दी जा सके खसरा क्या है वायरस की अलामत क्या है और अपने आप की हिफाजत कैसे की जाए